सिखाने वाली हूँ आप कैसे बर्ड पपेट बना सकते हैं। बर्ड पपेट के लिए आपको क्या क्या चाहिए? ग्लू, ए पीस ऑफ पेपर, सीजर, स्केच पेन, इरेजर, पेंसिल, कलर। ये तो पहले हम एक बर्ड बनाएंगे। तो देखिए मेरा बर्ड का पिक्चर बन गया है। अभी हम ये स्केच पेन से हम आउटलाइन देते हैं। ठीक है, ये थोड़ा सा धीरे धीरे करना होगा वरना ये आउटसाइड को आउटलाइन को भी जा सकता है। ये रहा उसका बीक। ये रहा उसका विंग और लास्ट ये इसका आँख करना है और पैर। ठीक है, ये मेरा बर्ड का मैं अभी इसको इसका आउटलाइन हो गया है। तो अभी हम ये जगह व्हाइट दिख रहा है तो हम इससे कलर करते हैं। तो अंदर का जगह मैं लाइट ब्लू डालूंगी इसके अंदर। और ये देखिए इसका बॉडी हो गया है। अभी हम ये विंग कलर करेंगे, ये मरून कलर करेंगे। और इसका विंग भी हो गया है। अभी हम इसका बीक को येलो कलर डालेंगे इसके बीक में। और अभी हम ये इसका टेल को डीप ब्लू कलर डालेंगे। और ये देखिए मेरा पिक्चर कलर हो गया है। अभी हम इसे साइड पे रख देते हैं। हाँ, अभी आपको एक पीस ऑफ पेपर लेना है और ये उंगलियों के चारों तरफ आपको टाई करना है और एक साइड पर रखकर अभी हम ग्लू से चिपका देते हैं। और हाँ, इसको ढीला भी रखना है। और ये रहा ग्लू। हाँ, ये अभी चिपक गया है। तो अभी हम थोड़ी देर इसको ड्राई होने के लिए तो यहाँ पर छोड़ देते हैं। इसको ड्राई होने के लिए यहाँ पर छोड़ देते हैं।
और हाँ, ये बर्ड का पिक्चर अभी हम कट करते हैं इसके साइड पे। तो मैं अभी इसका लेग काटूंगी। और ये देखिए फ्रेंड्स, ये अभी हो गया है। अभी हम ये गोल एक साइड पर चिपका देंगे। इसके बॉटम पे हम चिपका देते हैं ग्लू से। अभी मैं ग्लू यहाँ पर डालूंगी और यहाँ पर मैं अभी इसके बॉटम पर चिपका दूंगी। और ये चिपक गया है। तो थोड़ी देर यहाँ इसको ड्राई होने के लिए भी हम छोड़ देते। तो ये देखिए मेरा बर्ड पपेट हो गया है। देखिए मैं बनाती हूँ। और हाँ, मैं और भी कितने सारे बर्ड पपेट बनाई हूँ। तो ये देखिए मैंने एक ब्लू कलर का बर्ड बनाया है और एक वुड पेकर, एक टोकन। और ये देखिए टोकन का कितना बड़ा बीक है। और ये एक रेड कलर का पैरट है। और ये है हमारा ग्रीन कलर का पैरट। और ये है एक पिजन। और ये हमारा एक गोलू मोलू सा पैरट। और ये तो मैंने अभी बनाया है। ये देखिए। तो ये देखिए मैंने कितने सारे बनाए हैं। और हाँ फ्रेंड्स, आप भी ऐसे बहुत सारे बर्ड्स बना सकते हैं और एनिमल्स भी बना सकते हैं। हाँ, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करना।